सोने सा बदन काली सी नजर रेशम चबा। ये क्या है? बॉडी दिखाया था आपको। बॉडी तो काफी अच्छी है वैसे। ओह यार आप भी बहुत अच्छे, बहुत क्यूट भी लग रहे हो, पता है। थैंक यू। अच्छा एक रिक्वेस्ट थी, हाँ जी। आपका इंस्टाग्राम मिल सकता है बात करने के लिए? एक्चुअली मैं ना इंस्टाग्राम यूज नहीं करती हूँ। मगर क्यों? फेसबुक मिल सकती है? हाँ, फेसबुक भी यूज नहीं करती। ऐसा नहीं हो सकता। अरे यार, और अभी तो रुको। तो मोबाइल नंबर मिल सकता है बात करने के लिए? मोबाइल नंबर लगता आपके प्यार में गिर गई भाई। 6 नंबर लाओ कान के नीचे। ऐसा लाल करूंगी ना, आगे से दिख मत जाए यहाँ पे।